ऊंची ट्रांसमिशन लाइनों में हमेशा एक गूंजने जैसी ध्वनि सुनाई देती है। क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? यह ध्वनि आमतौर पर हमिंग के रूप में विशेषणिका की जाती है। यह ध्वनि वायुमंडल में घूमती है और अक्सर लगभग हर स्थान पर सुनाई देती है। इस गूंजने का मुख्य कारण है ऊंची वोल्टेज और ऊंचे धाराधारित करने वाले धाराओं के प्रवाह की उत्पन्नता है। यह धाराएं लाइनों के आसपास के वायुमंडल को घूमती हैं और इससे हमिंग की ध्वनि पैदा होती है। इस गूंजने का प्रभाव अक्सर जटिल और विविध होता है। इसके लिए विद्युत ट्रांसमिशन लाइनों के करीबी निवासी, खासकर वहां के लोग, यह ध्वनि अधिक प्रभावित होती है। कुछ लोगों को यह ध्वनि बहुत परेशान कर सकती है, जबकि दूसरों के लिए यह सामान्यत नजर नहीं आती है। इसके साथ ही यह ध्वनि कुछ अवसादी परिस्थितियों के लिए भी जोखिम बन सकती है, जैसे कि नींद और शांति की समस्याएं। इसी तरह हमिंग की ध्वनि को नियंत्रित करने के लिए विभिन्न तकनीकी उपाय भी किए जा रहे हैं। इनमें लाइनों के डिजाइन में परिवर्तन, ऊंची वोल्टेज और धाराधारित करने वाले प्रणालियों का संशोधन और ध्वनि के प्रसार को कम करने के लिए ध्वनिक निर्धारण तकनीक शामिल हैं। अधिकांश मामलों में ऊंची ट्रांसमिशन लाइनों में हमिंग की ध्वनि को समाधान करने के लिए प्रयासों का दावा किया जा रहा है, ताकि इसका प्रभाव कम हो सके और लोगों को बेहतर और शांतिपूर्ण जीवन मिल सके।